हेलो एवरीवन, मेरा नाम है डॉक्टर शुभम राजपूत। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बात करने वाले हैं वायरल इन्फेक्शन के बारे में। तो जान लेते हैं एग्जैक्टली वायरल इन्फेक्शन क्या है। फ्रेंड्स, वायरल इन्फेक्शन ये बहुत कंटेजियस होता है, एक से दूसरे को फैलता है। अगर आप किसी वायरल इन्फेक्शन वाले व्यक्ति के संपर्क में आते हैं तो आपको वायरल इन्फेक्शन लगने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। इसके लक्षण होते हैं अचानक से बुखार आना, या फिर हमें ठंडी लगना, सर दर्द होना, बदन दर्द होना। भूख ना नहीं लगती, इसमें बहुत कम भूख लगती है, खाने की इच्छा मर जाती है, थकान कमजोरी बहुत होती है, गले में दर्द होने लग जाता है, सर्दी खांसी, कान में भी कभी कभी दर्द होता है। ये वायरल इन्फेक्शन अमूमन कितने दिन तक रह सकता है, ये जनरली सबका सवाल रहता है। तो एक्चुअली 1 वीक के अंदर ये वायरल इन्फेक्शन अपने आप ख़त्म हो जाता है। कभी कभी खांसी 1 हफ्ते से ज़्यादा हो सकती है, या फिर वीकनेस 1 हफ्ते से ज़्यादा रह सकती है। अब जान लेते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में। 2 तरीके से इसकी ट्रीटमेंट हो सकती है। फर्स्ट, इन्फ्लुएंजा वैक्सीन। वैक्सीनेशन हम किसी डॉक्टर के पास जाके ले सकते हैं। सेकंड, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट, लाइक हमें फीवर आ रहा है तो फीवर की मेडिसिन ले ली, बदन दर्द हो रहा है तो एसिटामिनोफेन या फिर हमने आइबुप्रोफेन ले ली, ठीक है। सर्दी हो रहा है तो सिट्राजिन ले ली। ऐसे सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट लेते रहेंगे। वीकनेस के लिए मल्टीविटामिन चालू रखेंगे। तो सिम्टोमेटिक जितना रखेंगे वो सब पेन रिलीफ होगा, हफ्ते भर में हमें ठीक लगने लग जाता है। दूसरी चीज़ हम ये कर सकते हैं कि हमें वाटर इंटेक बहुत ज़्यादा बढ़ाना है, स्लीप ज़्यादा से ज़्यादा लेना है, रेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा करना है। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइज। प्लीज़ लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू वेरी